Well, students, our today's topic is chapter democracy. I have done it before, and in this chapter few stories are also given, and from that stories MCQ question can be asked in the paper. So read the stories thoroughly, don't take it lightly. Read these stories thoroughly. First of all, we will start with major decisions by elected representatives. If you are having book, then you can see this topic. This is given in the book. Major decisions are taken by elected leaders or elected representatives, leaders or representatives. And in this, first of all, to aapko itna bata, in India, we elected our representatives through elections. And those representatives take decisions on the behalf of the people. In India, we elect our representatives through elections, and those representatives work according to the wishes of the people, because they have to face people in the next elections. That's why they always work for the wishes of the people. They are accountable, answerable to the people. Our representatives are answerable to the people, and they work according on the behalf of the people, according to the wishes of the people. But today I'm going to tell you about one country where representatives, they are elected by people, but they do not work according to the wishes of the people. So we are lucky, we are living in a democratic country such as India. India is the largest democracy in the world. Agar aapse main ye bhi puchu na, give example of the good definition of democracy, so you will write the features of Indian democracy. Because it is the best, and we can say it is the largest democracy in the world. Indian democracy is the best. Jo jo democracy mein jo bhi features hain, we are following in, our government is following in India. But aaj aap kuch aisi countries padhoge, they are democratic. But in reality, there is not true democracy. True democratic nahi hai. अब मैं कौन कौन सी कंट्री पहले बोलूंगी. फर्स्ट ऑफ ऑल आई एम गोइंग टू स्टार्ट विद पाकिस्तान. इट्स नॉट अ ट्रू डेमोक्रेटिक कंट्री. इंडिया के लिए तो आप एक मिनट में बताओगे इट्स अ ट्रू डेमोक्रेसी, बिकॉज अवर गवर्नमेंट इज फॉलोइंग ऑल द फीचर्स ऑफ द डेमोक्रेसी. हियर पाकिस्तान, इट्स नॉट ट्रू डेमोक्रेसी. रियल इसमें मेन बात यह भी है कि पाकिस्तान के जो लोग हैं ना, स्टिल they are not in the favor. Few people in Pakistan are not in the favor of democracy. India ke log democracy ki favor mein hai, whereas in Pakistan people are still not in the favor of democracy. Kahin na kahin kuch log aise hain wahan pe. To ye humne padhna hai 1999, theek hai. Humne yahan pe story maine tabhi bola tha kyunki humne past padhna. To 1999 वनमा क्वेश्चन ईयर पूछ सकते हैं ना. जनरल परवेज मुशर्रफ, अगर आपने ये नाम नहीं सुना तो ही वाज द प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान. अंडर हिम देयर वाज डिक्टेटरशिप इन पाकिस्तान, ठीक है. तो हम कहेंगे कि इन 1999 जनरल परवेज मुशर्रफ, इसने क्या किया. जनरल परवेज मुशर्रफ ने overthrow the elected democratic government by military coup. General Pervez Musharraf in 1999 overthrow the elected democratic government by military coup. It means sudden overthrow of the government with the help of military. Sudden, किसी को नहीं पता था क्या होने वाला. सडन ओवरथ्रो की उसने इलेक्टेड गवर्नमेंट, डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट को उसने ओवरथ्रो कर दिया बाय मिलिट्री कूप विद द हेल्प ऑफ मिलिट्री. सडन ओवरथ्रो, सडन सब कुछ सडन किया. एंड देन ही गेव हिम, कॉल्ड हिम, अपने आप को क्या कहा, चीफ एग्जीक्यूटिव. अपने आप को, अपने आप ही अपने आप को पोस्ट दे दी चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफ द कंट्री.
he declared himself when he overthrew the elected democratic government. He declared himself chief executive of the country, and then he changed his designation from chief executive to president. Firstly, he called himself chief executive of the country. पहले तो उसने डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट को ओवरथ्रो किया. कैसे किया? बाय मिलिट्री कूप विद द हेल्प ऑफ मिलिट्री. ही वाज मिलिट्री कमांडर इन पाकिस्तान एंड ही ओवरथ्रो द इलेक्टेड डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट विद द हेल्प ऑफ मिलिट्री कूप इन 1999 एंड डिक्लेयर्ड हिमसेल्फ. क्या बन गया अपने आप को? क्या कह दिया? चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफ द कंट्री. लेटर ही चेंज्ड हिज डेजिग्नेशन and declared himself the president. और अपने आप को president declare कर दिया. Then in 2002 he held referendum in which year? 2002 General Pervez Musharraf held referendum. Now what's referendum? In 2002 he held referendum. Now what's referendum? It is a direct vote by which whole electorate is asked to accept or reject the proposal. It is a direct vote by which whole electorate, main abhi batati hu isko, aap pehle sun lo. It is a direct vote by which whole electorate is asked to accept or reject the proposal. जैसे यहाँ पे मैं इस बच्चे को खड़ा कर देती हूँ और कहती हूँ कि ये आपका मॉनिटर रिप्रेजेंटेटिव बनने वाला है क्लास का, एंड आप सारे इलेक्टोरेट हो, आप सब मेंबर्स जैसे कॉन्स्टिट्यूएंसीज के होते हैं तो इलेक्टोरेट की कहते हैं उसको. तो होल इलेक्टोरेट, ये सारा होल इलेक्टोरेट है एंड मैं इसको लेके आई हूँ कि ये बनने लगा रिप्रेजेंटेटिव. तो यू हैव टू से ओनली यस और नो बस, टू एक्सेप्ट और रिजेक्ट द प्रपोजल. या तो आप इसे एक्सेप्ट करो या फिर रिजेक्ट करो. अगर आप एक्सेप्ट करते हो तो ये बन गया, अगर रिजेक्ट करते हो तो फिर ये नहीं बनेगा. ये है. बट वहां पे क्या हुआ? वहां पे फ्रॉड हुआ. हो सकता है लोगों ने नो बोला हो. होल इलेक्टोरेट इज आस्क्ड टू एक्सेप्ट और रिजेक्ट द प्रपोजल. यस और नो बोलना था लोगों को. परवेज मुशर्रफ ने रिफरेंडम इलेक्शंस नहीं करवाए, ही होल्ड रिफरेंडम and ask the electorate to accept him or reject him. तो वो कह दिया कि लोगों को कह दिया कि उन्होंने उसको accept किया. Yes बोला लोगों ने. And due to this, क्योंकि उसने कहा कि people said yes, he said that people said yes, लोगों ने उसे accept किया. In 2002 he held referendum and by this he asked people to say yes or no and he declared that people said yes. उसने ऐसे कह दिया कि लोगों ने यस बोला. सो ड्यू टू दिस अब उसे 5 years की एक्सटेंशन मिल गई. ही गोट द एक्सटेंशन ऑफ 5 years आफ्टर होल्डिंग रेफरेंडम. ही गोट द एक्सटेंशन ऑफ 5 years. 5 years उसका और रूल बढ़ गया पाकिस्तान में. ठीक है. ही गोट एक्सटेंशन ऑफ 5 years इन विच ईयर? इन 2002 व्हेन ही होल्ड रेफरेंडम. इज इट क्लियर? रेफरेंडम किया बाद में नो डाउट मीडिया ऑफ पाकिस्तान, ह्यूमन राइट ऑर्गेनाइजेशन ऑफ पाकिस्तान, दे सेड दैट दिस रेफरेंडम वाज बेस्ड ऑन फ्रॉड. उन्होंने कहा ये फ्रॉड किया. हो सकता है लोगों ने नो बोला हो, बट वो इतना पावरफुल था कि उसी अमेंडेड द कॉन्स्टिट्यूशन एंड चेंज हिज पावर्स आल्सो. हमारे यहाँ पे इंडिया में ऐसे होता कि प्रेजिडेंट ओनली कैन मेक अमेंडमेंट्स इन द कॉन्स्टिट्यूशन? नो. हियर अपने आप को आफ्टर कमिंग टू पावर उसने क्या किया? फर्स्ट ऑफ ऑल तो ही गोट एक्सटेंशन ऑफ 5 years. देन ही इशूड लीगल फ्रेमवर्क. देन ही इशूड 2002 की ही बात है. लीगल फ्रेमवर्क इन 2002 ही इशूड. क्या इशू किया उसने? लीगल फ्रेमवर्क ऑर्डर. और इसके साथ उसने क्या किया? ही मेड अमेंडमेंट्स इन द कॉन्स्टिट्यूशन. अमेंडमेंट पता है ना, टू मेक चेंजेस इन द कॉन्स्टिट्यूशन.
टू मेक चेंजेस इन द कॉन्स्टिट्यूशन। हमारे इंडिया में ऐसे नहीं है, हमारे इंडिया में पार्लियामेंट कैन मेक चेंजेस इन द कॉन्स्टिट्यूशन बट विद द अप्रूवल ऑफ द 50% ऑफ द स्टेट्स। तो इट्स नॉट इजी टू मेक चेंजेस इन इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन बिकॉज अवर गवर्नमेंट। हमारे यहाँ पे क्या होता है, अगर पार्लियामेंट ने कोई भी अमेंडमेंट करनी है देन 50% ऑफ स्टेट्स की भी अप्रूवल चाहिए। तो इट्स नॉट, तभी हम कहते हैं इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन इज पार्टली रिजिड पार्टली फ्लेक्सीबल। चेंजेस हमारे में भी होते हैं बट इट्स, ये नहीं है कि एक हायर अथॉरिटी वाला पर्सन उठ के चेंजेस कर दे, ऐसे नहीं है। तो परवेज मुशरफ ने क्या किया, सबसे पहले उसे एक्सटेंशन मिली आफ्टर रेफरेंडम ही गॉट एक्सटेंशन ऑफ हाउ मेनी इयर्स, 5 years। देन ही इशूड लीगल फ्रेमवर्क ऑर्डर एंड बाय दिस ही डिक्लेयर्ड दैट ही कुड प्रेजेंट कैन मेक अमेंडमेंट्स इन द कॉन्स्टिट्यूशन। अब इसके थ्रू उसने पावर ले ली दैट इसके अकॉर्डिंग उसने एक ऑर्डर इशू किया कि प्रेजिडेंट कैन मेक, हु वाज द प्रेजिडेंट, परवेज मुशरफ, अपने आप को ही पावर दे दी ना कि प्रेजिडेंट कैन मेक चेंजेस इन द कॉन्स्टिट्यूशन, प्रेजिडेंट कैन अमेंड द कॉन्स्टिट्यूशन, कैन मेक अमेंडमेंट्स इन द कॉन्स्टिट्यूशन, खुद को ही दे दी। और वो अमेंडमेंट क्या थी, दैट प्रेजिडेंट कैन डिसमिस द नेशनल, जो उनकी लेजिस्लेटिव असेंबली थी ना उसको उसने डिसमिस किया। प्रेजिडेंट कैन डिसमिस द नेशनल एंड प्रोविंशियल असेंबलीज। क्या अमेंडमेंट में उसने क्या ऑर्डर पास किया, दैट प्रेजिडेंट कैन डिसमिस, किसको डिसमिस कर सकता है, नेशनल एंड प्रोविंशियल असेंबलीज को। ही डिक्लेयर्ड दैट प्रेजिडेंट कैन डिसमिस नेशनल एंड प्रोविंशियल असेंबलीज एंड ही डिसमिस्ड, उसने कर भी दिया। देन इलेक्शंस वर कंडक्टेड इन पाकिस्तान, क्योंकि उसने पहले वाली तो पार्लियामेंट डिसमिस कर दी, नेशनल एंड प्रोविंशियल असेंबलीज उसने डिसमिस कर दी, अपने आप ही अपनी पावर ऐड कर ली। कहां पे ऐड की पावर, इन द कॉन्स्टिट्यूशन, बाय, कैसे पावर ऐड की, बाय मेकिंग एन अमेंडमेंट। अब उसने क्या किया, ही सस्पेंडेड डिसमिस नेशनल एंड प्रोविंशियल असेंबलीज। देन इलेक्शंस वर कंडक्टेड इन पाकिस्तान, अब इलेक्शंस हुए एंड इलेक्टेड जो मेंबर्स थे दे गॉट फ्यू पावर्स बट मेन जो पावर्स थी दे रिमेंड विद आर्मी एंड परवेज मुशरफ एंड इन द हैंड्स ऑफ जनरल परवेज मुशरफ। नाउ इज इट क्लियर, अब किसके हाथ में सारी पावर्स चली गई, परवेज मुशरफ के हाथ में, इन द आर्मी, एक आर्मी के हाथ में चली गई एंड इन द हैंड्स ऑफ परवेज मुशरफ। तो अपने आप बताओ, आपको इंडिया से कुछ भी मैच होता दिख रहा है, यहाँ पे इंडिया में ऐसे होता है अमेंडमेंट्स एक ही पर्सन कर सकता है, प्राइम मिनिस्टर और प्रेसिडेंट अमेंडमेंट कर सकते हैं, नो। तो इंडिया में ऐसे, हमारे यहाँ पे ट्रू हम कहेंगे कि फीचर्स को फॉलो करते हैं ऑफ द डेमोक्रेसी। सो इन दिस वे वी कैन से पाकिस्तान इज नॉट अ ट्रू डेमोक्रेटिक कंट्री, दो इट्स नेम इन द, इस कंट्री का जो नेम है दैट इज इन द लिस्ट ऑफ द डेमोक्रेटिक कंट्रीज बट इट इज नॉट अ ट्रू डेमोक्रेटिक कंट्री। आपको कहीं से भी ये ट्रू डेमोक्रेटिक लगी, लगा यहाँ पे कुछ भी ट्रू डेमोक्रेटिक होने वाली बात आई है ऐसी कुछ? इज इट क्लियर, परवेज मुशर्रफ वाली स्टोरी, 1999 में क्या किया उसने, ओवर थ्रो द इलेक्टेड डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट बाय मिलिट्री कूप, मिलिट्री की हेल्प से सडन ओवर थ्रो किया इलेक्टेड डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट का। अब खुद को क्या कह दिया उसने, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफ द कंट्री। देन ही चेंज्ड हिज डेजिग्नेशन फ्रॉम चीफ एग्जीक्यूटिव टू प्रेसिडेंट, अब वो क्या बन गया, प्रेसिडेंट। नाउ ही होल्ड रेफरेंडम, इन विच ईयर ही होल्ड रेफरेंडम, 2002, एंड रेफरेंडम मींस डायरेक्ट वोट बाय विच होल इलेक्टोरेट इज आस्क्ड टू एक्सेप्ट और रिजेक्ट द प्रपोजल, यस और नो बोलना था। तो लोगों का तो कुछ पता ही नहीं क्या बोलना, ठीक है, बट उसने कहा कि यस है। अब दिस रेफरेंडम gave him extension of how many years? 5 years. अब उसने और काम किया, he issued legal framework order in 2002 and by this he got right to make amendments in the constitution. इसके थ्रू उसने कहा कि वो अमेंडमेंट कर सकता है कॉन्स्टिट्यूशन में एंड ही amended the constitution. किया भी, क्या किया उसने, कि उसमें उसने लिखा जो amendment की कि president can dismiss the नेशनल एंड प्रोविंशियल असेंबलीज इन पाकिस्तान, के प्रेसिडेंट कर सकता है, ये खुद ही ऐड कर दिया एंड देन ही डिसमिस्ड, उसने कर भी दिया। अब इलेक्शंस हुए, न्यूली इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स आए,
बट नो पावर्स वर गिवन टू देम। पावर्स किसके हाथ में रह गई? मिलिट्री एंड परवेज मुशरफ के हाथ में। पावर्स रिमेन्ड इन द हैंड्स ऑफ आर्मी एंड इन द हैंड्स ऑफ जनरल परवेज मुशरफ। तो पाकिस्तान इज नॉट अ ट्रू डेमोक्रेटिक कंट्री, इज इट क्लियर? एक तो ये है, ठीक। नेक्स्ट मैंने बोला था फ्री एंड फेयर इलेक्शंस इन इंडिया। इलेक्शंस आर हेल्ड इन फ्री एंड फेयर मैनर। इंडिया में इलेक्शंस बिल्कुल फ्री एंड फेयर वे से होते हैं। कोई भी पार्टी अपनी पावर्स मिसयूज नहीं करती ड्यूरिंग इलेक्शंस। रूलिंग पार्टी या फिर ओपोजिशन पार्टी, हर एक को इक्वल राइट्स दिए जाते हैं। ऑल द पार्टीज हैव राइट टू इशू देयर मैनिफेस्टो, है ना, हर एक को इक्वल राइट्स दिए जाते हैं। एवरी वन कैन कॉन्टेस्ट इलेक्शन। इंडिया में हर कोई इलेक्शन कॉन्टेस्ट कर सकता है। और इंडिया में एवरी वन हैज राइट टू फॉर्म इट्स पॉलिटिकल पार्टी। तो इंडिया के साथ ये कंट्रीज बिल्कुल कंपीट नहीं करेंगी जो मैं अभी बोलूंगी। फर्स्ट इज चाइना एंड देन इज मैक्सिको। ये दोनों ही कंट्रीज में फ्री एंड फेयर इलेक्शंस नहीं होते। आपको अपने आप पता चल जाएगा कि यहाँ पे क्या प्रॉब्लम्स हैं। फर्स्टली अबाउट चाइना, इन इंडिया इलेक्शंस आर हेल्ड इन फ्री एंड फेयर मैनर, वेयर एज इन चाइना इलेक्शंस आर नॉट हेल्ड इन फ्री एंड फेयर मैनर। चाइना में इलेक्शंस फ्री एंड फेयर मैनर से नहीं होते। व्हाट हैपेंड इंडिया में? तो देखो, कभी कांग्रेस पावर में आ जाती है, कभी बीजेपी आती है, कभी अलायंस होता है ना, अलायंस पता है ना, कोलिशन गवर्नमेंट आती है। तो इंडिया में तो ऐसे चलता है, कोलिशन में कितनी पार्टीज हैंड ज्वाइन करके गवर्नमेंट बनाती हैं, है ना। तो यहाँ पे क्या हुआ? यहाँ पे ऐसा कुछ भी नहीं है। यहाँ पे सिर्फ एक पार्टी को उन्होंने मेन रखा हुआ, दैट इज कम्युनिस्ट पार्टी। कम्युनिस्ट पार्टी इज द मेन पार्टी इन चाइना। तो इसमें हम कहेंगे इन चाइना, इन इंडिया इलेक्शंस आर हेल्ड आफ्टर एवरी 5 years, चाइना का भी 5 years है। इन चाइना इलेक्शंस आर हेल्ड आफ्टर एवरी 5 years, 5 years के बाद ही होते हैं। देखो इलेक्शंस भी होते हैं बट इलेक्शंस आर नॉट हेल्ड इन फ्री एंड फेयर मैनर इन चाइना। इलेक्शंस आर हेल्ड आफ्टर एवरी 5 years बट दे आर नॉट हेल्ड इन फ्री एंड फेयर मैनर बिकॉज इन चाइना ओनली वन पॉलिटिकल पार्टी, दैट इज कम्युनिस्ट पार्टी, ऑलवेज कम इन पावर। हर बार कौन सी पार्टी पावर में आ जाती है? कम्युनिस्ट पार्टी। नो डाउट देयर आर अदर पॉलिटिकल पार्टीज इन चाइना, चाइना में और भी पॉलिटिकल पार्टीज हैं, बट इलेक्शन सिस्टम ऑफ चाइना, देयर आर अदर पॉलिटिकल पार्टीज इन चाइना बट इलेक्शन सिस्टम ऑफ चाइना डज नॉट अलाउ अदर पार्टीज टू कम इन पावर। उन पार्टीज को वो पावर में ही नहीं आने देते। इलेक्शन सिस्टम ही उनका ऐसा है कि अदर पार्टीज कैन नॉट कम इन पावर्स। नो डाउट मैंने बोला इन चाइना इलेक्शंस आर हेल्ड आफ्टर एवरी 5 years, इलेक्शंस भी होते हैं इंडिया की तरह, इलेक्शंस होते हैं आफ्टर 5 years, बट इन इंडिया इलेक्शंस आर हेल्ड इन फ्री एंड फेयर मैनर, वेयर एज इन चाइना इलेक्शंस आर नॉट हेल्ड इन फ्री एंड फेयर मैनर। फ्री एंड फेयर मैनर में चाइना में इलेक्शंस नहीं होते। There is only one political party, that is Communist Party, that always come in power, and there are other political parties, or bhi political parties hain, but election system of China does not allow other parties to come in power. Unko power mein hi nahi aane dete. Ab China ki aap parliament ka naam likhoge, theek hai? Name of the Chinese parliament, one more questions hai na, to isliye aapko iska naam learn karna padega. I'm going to write here. You have to write the name of the Chinese parliament. ये Chinese name है तो इसलिए ऐसा। आपको name नहीं लिखवाएंगे, ठीक है? एमसीक्यू में नेम थोड़ा लिखवाना है आपसे, ये पूछा जा सकता है नेम हो, जैसे रीस्टैग, डुमा और ये नाम देके, पार्लियामेंट ऑफ विच कंट्री, ये नाम देके, पार्लियामेंट ऑफ विच कंट्री, ये आपको जैसे कि पार्लियामेंट देके साथ में नीचे पूछ सकते हैं रशिया, जर्मनी, चाइना, तो आप चाइना को टिक करोगे, ठीक है? अगर नेम ही नहीं पता होगा तो हाउ कैन यू टिक। तो दिस इज द नेम ऑफ द पार्लियामेंट ऑफ
और इसको कहते हैं नेशनल पीपल्स कांग्रेस, नेशनल पीपल्स कांग्रेस इन ब्रैकेट यू कैन राइट नेशनल पीपल्स कांग्रेस। इट हैज पावर टू अपॉइंट द प्रेसिडेंट, नेशनल पीपल्स कांग्रेस, इसके साथ ब्रैकेट में लिख दो नेशनल पीपल्स कांग्रेस। इट हैज, अब इसके पास पावर देखो क्या है, इट हैज राइट टू अपॉइंट द प्रेसिडेंट, इट हैज राइट टू अपॉइंट द प्रेसिडेंट एंड इट हैज 3000 मेंबर्स। इसमें कितने मेंबर्स हैं, 3000 एंड सम वर इलेक्टेड बाय आर्मी, 3000 मेंबर्स, सम वर इलेक्टेड बिकॉज हम पास्ट का कर रहे हैं, स्टोरीज हैं पुराना कर रहे हैं, सम वर इलेक्टेड बाय आर्मी बिफोर कंटेस्टिंग इलेक्शंस, कैंडिडेट्स बिफोर कंटेस्टिंग इलेक्शंस कैंडिडेट्स नीड्स टू टेक अप्रूवल ऑफ चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी। अब इलेक्शन कंटेस्ट करने से पहले कैंडिडेट्स को किसकी परमिशन लेनी पड़ती है, चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी। इंडिया में ऐसे है कि इलेक्शन कॉन्टेस्ट करने है, पर्सन हैज टू टेक परमिशन फ्रॉम कांग्रेस और योर रूलिंग पार्टी एट प्रेजेंट इज बीजेपी। इलेक्शन होने हैं तो पर्सन हैज टू, कैंडिडेट हैज टू टेक परमिशन फ्रॉम बीजेपी बिकॉज इट्स अ रूलिंग पार्टी। फॉर एग्जाम्पल इन पंजाब वी आर हैविंग कांग्रेस इन पावर एंड व्हेन पर्सन वांट टू कॉन्टेस्ट इलेक्शन हैज टू टेक परमिशन फ्रॉम कांग्रेस इन पंजाब। नो, इंडिया में ऐसे नहीं है, तभी तो मैंने बोला इन इंडिया इलेक्शन आर हेल्ड इन फ्री एंड फेयर मैनर, एवरीवन कैन कॉन्टेस्ट इलेक्शन। हमारे यहाँ पे तो इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स भी होते हैं, तो वहां पे पर्सन इफ वांट टू कॉन्टेस्ट इलेक्शन, अपने आप सोचो इलेक्शन कॉन्टेस्ट करने से ही पहले कैंडिडेट हैज टू टेक द अप्रूवल। कहाँ से अप्रूवल लेनी पड़ती है उन्हें, कम्युनिस्ट पार्टी, हैज टू टेक परमिशन फ्रॉम द कम्युनिस्ट पार्टी। ओनली द मेंबर्स ऑफ चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी, ओनली द मेंबर्स ऑफ चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी एंड 8 स्मॉलर पार्टीज, only the members of Chinese Communist Party and 8 smaller parties were allowed to contest elections. only the members of kon election contest karte hain, only the members of Communist Party and 8 smaller parties jinka unke sath keh lo ke jinhone hand join kiye hue hain allies, only the members of Chinese Communist Party and 8 smaller parties can contest elections in China. So in this way we can say in China elections are not held in free and fair manner. It's not a true democratic country. It's not a true democratic country. ये है कहीं पे true democratic? नहीं है। अब इसमें से one more question. Which party always come in power in China? Communist party. तो आपको इसकी national, इसका congress का नाम पूछ सकते हैं, इनकी parliament का National People's Congress. Person before contesting election, person has to take approval from Communist Party, है ना? तो how many members in the Communist Party? How many smaller parties? 8. So they can contest election in China and always Communist Party come in power. So in this way we can say in China there is one party system. In India we have multi party system. India में हमारा multi party system है. कितनी political parties हैं देखो. मल्टी पार्टी सिस्टम है ना इंडिया में. अगर हम यूएसए या यूके जाते हैं तो वहां पे बाई पार्टी सिस्टम है, टू पार्टीज, वेयर एज इन इंडिया मल्टी पार्टी, मोर देन 750 पॉलिटिकल पार्टीज आर रजिस्टर्ड बाय इलेक्शन कमीशन। इमेजिन, मोर देन 750 पॉलिटिकल पार्टीज आर रजिस्टर्ड बाय इलेक्शन कमीशन इन इंडिया। तो इंडिया में वी आर हैविंग मल्टी पार्टी सिस्टम, वेयर एज इन चाइना There is one party system. अब एक मिनट, we are doing chapter democracy. अपने आप बताओ, चाइना में तो कॉम्पिटिशन ही नहीं है, डेमोक्रेसी में तो हम बार बार पढ़ते हैं there should be competition, choice, competition. चाइना में कहाँ है कॉम्पिटिशन बताओ? ओनली वन पार्टी इज गिवन चांसेस टू कम इन पावर, रेस्ट ऑफ द पार्टीज आर स्नब्ड बाय कम्युनिस्ट पार्टी, दो दे आर देयर बट नो चांसेस टू कम इन पावर। इलेक्शन सिस्टम ही ऐसा है कि उनको पावर में ही नहीं आने देते। तो इट मीन्स कहीं ना कहीं चाइना की जो वन पार्टी सिस्टम है ना, दैट इज नॉट गुड ऑप्शन फॉर डेमोक्रेसी। ठीक है, टू पार्टी सिस्टम इज गुड ऑप्शन, मल्टी पार्टी सिस्टम इज गुड ऑप्शन बिकॉज इन टू पार्टी देयर इज कंपटीशन, चाहे टू फ्रेंड्स में कंपटीशन तो है,
अब मैं यहाँ पे बोलूँ हर बार रमनीक को ही फर्स्ट आना है, बस कुछ ऐसा सिस्टम सेटअप कर दो कि रमनीक के ही नंबर देने हैं, बाकी बच्चों को चाहे हैं भी हैं हमने नहीं देने, तो ये ट्रू होएगा बताओ सारा? नो। तो वहां पे ऐसे है, ठीक है, इंडिया में मल्टी पार्टी है, इंडिया तो वैसे ही ग्रेट कंट्री है मल्टी पार्टी सिस्टम, वेयर एज इन यूके एंड यूएसए बाई पार्टी सिस्टम, बट बाई पार्टी सिस्टम इज ऑल्सो गुड बिकॉज देयर इज कॉम्पिटिशन दो ओनली बिटवीन टू पोलिटिकल पार्टीज, बट कॉम्पिटिशन तो है ना, वेयर एज इन चाइना देयर इज नो कॉम्पिटिशन, किसी भी पार्टी का कॉम्पिटिशन नहीं है, सो दैट्स वाई वी कैन से वन पार्टी सिस्टम इज नॉट गुड ऑप्शन फॉर डेमोक्रेसी एंड चाइना इज नॉट अ ट्रू डेमोक्रेटिक कंट्री, ट्रू डेमोक्रेटिक नहीं है। अब यहाँ पे मैं कोर कंट्री बताती हूँ, फ्री एंड फेयर इलेक्शंस नहीं होते, दैट इज मैक्सिको, मैक्सिको में भी गड़बड़ है, इन मैक्सिको इलेक्शंस आर हेल्ड आफ्टर एवरी सिक्स इयर्स, अब ये फर्क आ गया। अब मैं बोलूं आउट ऑफ द फॉलोइंग कंट्रीज इन विच इलेक्शंस आर हेल्ड आफ्टर सिक्स इयर्स, और मैं ऑप्शंस में दे दूं इंडिया चाइना मैक्सिको, मैक्सिको तो ऐसे ही बनेंगे ना एमसीक्यू, इन मैक्सिको इलेक्शंस आर हेल्ड आफ्टर एवरी सिक्स इयर्स, ठीक है, एंड ऑल द टाइम एवरी टाइम इलेक्शंस आर वॉन बाय पीआरआई, फॉर एग्जाम्पल इन चाइना मैंने कौन सी पार्टी बोली है, कम्युनिस्ट पार्टी, एंड हियर पीआरआई, पीआरआई, अब इसकी फुल फॉर्म पीआरआई, इंस्टीट्यूशनल, उल्टा चलना है, इंस्टीट्यूशनल रेवोल्यूशनरी, इंस्टीट्यूशनल रेवोल्यूशनरी पार्टी, पीआरआई, पीआरआई, इन मैक्सिको इलेक्शंस आर हेल्ड आफ्टर एवरी सिक्स इयर्स एंड ऑल द टाइम इलेक्शंस आर वॉन बाय फुल फॉर्म ऑफ पीआरआई इंस्टीट्यूशनल रेवोल्यूशनरी पार्टी, उल्टा चलो इंस्टीट्यूशनल रेवोल्यूशनरी पार्टी, हर बार यही पार्टी इलेक्शन जीतती है, ठीक है, पीआरआई ऑलवेज वॉन द इलेक्शन, पहले तो यही यहाँ पे फ्री एंड फेयर, इन दिस वे वी कैन से इन मैक्सिको ऑल्सो इलेक्शंस आर नॉट हेल्ड इन फ्री एंड फेयर मैनर। अब ये जो पार्टी है ना, देयर आर अदर पॉलिटिकल पार्टीज विद पीआरआई, देयर आर अदर पॉलिटिकल पार्टीज इन मैक्सिको, ये ड्रामा ही किया हुआ है इन्होंने, क्योंकि ये डेमोक्रेटिक है ना, लिस्ट में तो डेमोक्रेटिक है कंट्रीज, तो पार्टीज तो रखनी पड़ती है, बट अगेन हियर चांसेस टू कम इन पावर आर ओनली गिवन टू पीआरपी, जैसे चाइना में भी और पार्टीज हैं, बट चांसेस टू कम इन पावर ओनली गिवन टू कम्युनिस्ट पार्टी, और सेम ऐसे ही है यहाँ पे, अदर पार्टीज आर ऑल्सो देयर बट चांसेस टू कम इन पावर ओनली गिवन टू पीआरआई, वहां का इलेक्शन सिस्टम डज नॉट अलाउ अदर पार्टीज टू कम इन पावर। अब पीआरआई ऑलवेज यूज सेम एज चाइना, यू कैन राइट पीआरआई ऑलवेज, अब पीआरआई पावर में कैसे आती है, वहां पे तो वो इलेक्शन कॉन्टेस्ट करने से पहले परमिशन लेते हैं कम्युनिस्ट पार्टी से, यहाँ पे क्या होता है पीआरआई यूज डर्टी ट्रिक्स, ये डर्टी ट्रिक्स यूज करती है, PRI used dirty tricks to come in power. अब इसके dirty tricks हैं क्या? PRI used dirty tricks to come in power. First is government officials were forced to attend the meetings of PRI. Government officials को force किया जाता है कि meeting attend करो PRI की. हमारे यहाँ पे कांग्रेस की meeting या बीजेपी की meeting के लिए हमें force किया जाता है? No. Teachers of the schools. Teachers of the schools are forced to encourage the parents, parents of the children to cast their vote in the favor of PRI. Parents को school में बुला के, बच्चों के parents को school में बुला के teachers कहते हैं कि आपने PRI की favor में vote करनी है। देखो कितने डर्टी ट्रिक्स आर यूज बाय पीआरआई। फर्स्ट ऑफ ऑल तो गवर्नमेंट ऑफिशियल्स के लिए कंपलसरी कर दिया टू अटेंड द मीटिंग्स, एंड देन टीचर्स को क्या कहा गया, टू इनकरेज द पेरेंट्स दैट दे शुड, इनकरेज द पेरेंट्स ऑफ द चिल्ड्रन दैट दे शुड कास्ट देयर वोट इन द फेवर ऑफ पीआरआई, ठीक है। अब रूलिंग पार्टी, रूलिंग पार्टी ये पीआरआई जो है, चलो स्टूडेंट्स वी विल डू इट ऑन टुमारो, आई विल Continue the same on tomorrow. Thank you for listening.